हे व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फिलहाल तो 7 बज रहे हैं। अभी घड़ी नहीं है मेरे पास, घड़ी नीचे है। मैं देख के आया ऊपर ब्लॉग बनाने के लिए। तो क्योंकि आज ब्लॉग बना रहा हूँ क्योंकि आज मैं जा रहा हूँ मंदिर, शिव जी का मंदिर हमारे गांव में जो है। तो हमारे बहुत बढ़िया मंदिर है, अभी वो भी दिखाऊंगा क्योंकि आज सोमवार है ना। सोमवार समझते हो, संडे है ना, इसीलिए हमारे श्रावण का महीना है, इसीलिए मैं जा रहा हूँ। मेरा व्रत था, व्रत मतलब ये रखते हैं, जाते हैं सभी सोमवार के लिए, 4 सोमवार। तो अभी नीचे जाता हूँ, नहाता हूँ, फ्रेश होता हूँ, फिर गाड़ी में निकलता हूँ मंदिर के लिए। देखते हैं आज का ब्लॉग कैसा होता है। तो स्टे ट्यून मेरे साथ, मेरे गांव घूमने के लिए, मेरे मंदिर घूमने के लिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो नहीं कर रहे हो प्लीज़ कर लीजिए। मैं अच्छा कंटेंट लेके आऊँगा, ब्लॉग लेके आऊँगा। हमारे गांव कैसा है, मेरा कॉलेज कैसा है, लेके आऊँगा। प्लीज़ स्टे ट्यून विथ मी। तो अभी नहा के चले, चलिए ड्रेस चेंज करते हैं। तो अभी चलते हैं, बाइक में निकलते हैं मंदिर के लिए। मैं अभी जा रहा हूँ मंदिर के ओर जा रहा हूँ। पहाड़ी का एरिया ना, इसीलिए मैं स्लो जा रहा हूँ, ज़्यादा स्पीड से नहीं जा रहा हूँ। ये रहा हमारा बाइक में बैठ के अभी जाएंगे घर। तो अभी जा रहे हैं घर, ऐसे ऐसे करके
टर्निंग है ना, मुझे डर लगता है यहाँ पे चलाने के लिए, बहुत बुरे तरीके से टर्निंग है, देख रहे हो। ऐसे जाएंगे, यहाँ से कुछ इस तरह से दिखाई देता है हमारा गांव। गांव ज़्यादा नहीं दिख रहा है, सिर्फ पेड़ ही पेड़ दिख रहे हैं। मैं कॉलेज जाता हूँ तो मुझे ये पेड़ बहुत याद आते हैं, क्योंकि ये पेड़ मुझे अच्छे लगते हैं। पेड़ पौधे मुझे बहुत पसंद है, इसीलिए मैं घर के टेरेस गार्डन पे लगाया हूँ। बहुत सारे पेड़ लगाए हूँ। ये हमारा गांव का तालाब सामने जो देख रहे हो, हमारा गांव आ गया। गांव से 2 किलोमीटर दूर है, 2-3 किलोमीटर दूर है। बारिश हुआ इसलिए पानी चारों ओर से पानी है। मुझे पता नहीं मेरी आवाज़ आ रही है या नहीं, घर में जाके देखेंगे। अभी मंदिर से आ चुका हूँ, तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।